சீதாராம குணகிராம புண்ணியாரண்ய விஹாரிணே வந்தே விசுத்த விஜ்ஞானோ கவீஸ்வர கபீஸ்வரோ. மஞ்ச பர் விராஜ்மான் சம்மான்யா சாத்வி ஜானேஸ்வரிஜி, இஸ் ஆயோஜன சமிதிக்கு அத்தியக்ஷ சம்மானிய விஷ்ணோய்ஜி, முக்கிய இஸ் ஆயோஜ சத்திரக்கு அத்தியக்ஷ सम्माननीय श्री मनोज श्रीवास्तव जी, हमारे गाडरवारा क्षेत्र के लोकप्रिय सांसद श्री सिंह जी, और इस आयोजन के सूत्रधार ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी श्री गुमास्ता जी, हमारी अत्यंत सम्माननीय श्रीमती मंदाकिनी जी, हमारे बंधु वाराणसी संस्कृत विश्वविद्यालय के पूर्व कुलपति, राष्ट्रपति द्वारा सम्मानित द्वय विद्वान डॉक्टर राजेंद्र मिश्र जी, प्रयाग विश्वविद्यालय के अध्यक्ष डॉक्टर हरदत्त शर्मा जी, भाई शरद काबरा जी, उपस्थित महानुभाव, बाहर से पधारे सभी अतिथिगण, सम्मान्य मातृशक्ति, मैं इसके पहले मेरे पास दो तरह का दायित्व तो मुझे ऑर्गेनाइजिंग सेक्रेटरी जी ने सौंपा, एक मैंने स्वयं अंगीकार किया और एक उनके द्वारा दिया गया। हम लोग पिछले तीन दिनों से एक बड़े महत्वपूर्ण प्रवाह के साक्षी बने, एक बहुत बड़ी गतिविधि के दर्शक बने। दर्शक ही नहीं है, जब मेरा समय हो जाए तो कृपया बता दीजिएगा, दर्शक ही नहीं अपितु जो भारतीय शब्द है दर्शन, दर्शक के साथ हम दर्शनार्थी भी बने हुए हैं, और इसीलिए इन सत्रों की योजना की गई, और इन सत्रों में कुछ विषयों को लिया गया, और वे विषय रामायण से संबंधित थे। हमारे विदेश के बंधु आए हुए हैं, इसलिए उनके सामने एक बार उनके अपने व्यक्तिगत जो वक्तव्य के विषय थे, देयर इंडिविजुअल सब्जेक्ट एंड टॉपिक्स दे हैव डिलीवर्ड हियर, इन एडिशन टू दैट वी हैव इन्फॉर्म्ड और दे डिसाइडेड प्लान्ड इन ए वे दैट देयर आर सर्टेन सब्जेक्ट्स व्हिच आर टू बी टेकन अप इन दिस कॉन्फ्रेंस, एंड दे आर आई जस्ट ट्राइंग टू इन्फॉर्म यू, दो यू हैव द पेपर्स, बट देन एट द जंक्चर ऑफ दिस टाइम I personally feel that I should inform you. These are the our main subjects which were decided for each session. They are Ramayana as source of collective development and happiness, inspiration, second one, inspiration and the influence of Ramayana, insight into various aspects of the Ramayana, associate arts in the Ramayana, the influence of Ramayana, the influence of the Ramayana and Pushtimarg, understanding the message containing in Ramayana, promoting of the message of Ramayana, Ramayana as a source of cultural integration, and some cultural aspects of the Ramayana. These were the subjects. If we summarize them, then there are only 3-4 points. One is insight, another is the message which Ramayana provides to us, and the third one, culture and art, the source of interaction and the different aspects of all those things. That some important aspect which are to be taken to consider, to be considered in future, they are the social and cultural aspect of the Ramayana, though we have discussed here, but do we feel that this is the last limit of our discussion? Do we feel that we are not thinking that we should go ahead and try to find out something else? Similarly, the good governance is the most important problem for the modern time, and then good governance, the literary and the research work, from the poetic aspect and from the research-oriented steps we should take in future, and the literary collection of source material, that is very important.
When whenever we move further, though we are discussing the entire thing in the, with the reference of the world, the global reference, but then the source material, infrastructure material is very important, and that should be collected together. And then collection of the ground root material, Ramayana location, that is the, that belongs to the tourism, encouraging global interactions such as Indo-Thai Forum. There's a very important information which will be given by our organizing secretary. And then we want to take some steps for future. This should not be the last gathering. This should be the beginning. Why I say that this conference is the beginning when there are so many conferences already taking place? Because the academic aspect, the research aspect, and some very important things which are, which we have inherited from Ramayana and from our tradition, that should be discussed, and then this, these steps should be, this type of programs should be continued in future. The information of exchange and infrastructure material, the perspective planning, orientation towards modern challenges. Yesterday, Mr. Manoj Srivastava, when he was speaking in the beginning, and earlier on today also, perhaps he is going to say the same thing. The main thing, why Ramayana should be treated as a very relevant material for nowadays. So we should discuss regarding the challenges which are in confronting to us. And then interactive working group which is being formed. As Sadhviji has said, we should try for all that. Then tourism, humanity, art, culture and research, these are the important topics which should be taken to, into the consideration. I just want to recite one couplet of Shiv Mahim Stotra. And with that, I want to say a few words with you. Vivekananda has said in his first lecture, unhone ye kaha, ruchi naam vaichitryad rijukutil lana patha jusham, dhrname ko gamyaha, tvamasi payasa maranava eva. उन्होंने ये कहा कि हर एक व्यक्ति की रुचि, हर एक व्यक्ति का व्यवहार अलग है. यहां हम तीन दिन से देख रहे थे कि राम कथा के कितने रूप प्राप्त हुए. वो राम कथा है और कहीं कहीं पर आत्म कथा है, कहीं कहीं पर आत्म ग्लानी कथा भी है. तो ये जो विभिन्न परिपार्श्व जीवन के दृष्टिगोचर होते हैं राम कथा के माध्यम से, राम कथा के पात्रों के माध्यम से, उसका कारण क्या है? उसका कारण है हमारी रुचियां, हमारी संस्कृति, हमारा परिवेश, हमारी पुरातन परंपरा, जिसके आधार पर हम राम को अपने रूप में देखना चाहते हैं, आदर्श रूप में देखना चाहते हैं, श्रेष्ठतम रूप में देखना चाहते हैं, लेकिन साथ साथ परम आत्मीय रूप में देखना चाहते हैं. उस देखने में हम अपनी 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 तरह की दृष्टि का उपयोग करते हैं, और इसीलिए हमें इन सारी परंपराओं में अंतर दिखाई देता है. भारतीय परंपरा में दो महापुरुष ऐसे हुए जिनको विदेश में जाकर विदेश की संस्कृति के साथ जिनका संबंध बड़ा गहरा हुआ, और जिनके व्यक्तित्व के साथ विदेशी विचार, विदेशी संस्कृति, विदेशी परंपरा का संबंध हुआ, और संबंध का परिणाम परिफलित हुआ. एक के संबंध में भगवान श्री राम के बारे में हम लोग बात कर ही रहे हैं, दूसरे के संबंध में डॉक्टर गुमास्ता ने इसके पहले अपनी बात कही है. वाल्मीकि रामायण का वो है भगवान बुद्ध. ये दो ही व्यक्तित्व ऐसे हुए हैं जो भारत, बृहत्तर भारत की सीमा को भी पार करके संसार के विभिन्न देशों में गए. और जब हम किसी वस्तु को एक्सेप्ट करते हैं, स्वीकार करते हैं, तो स्वीकार करने का, व्हेन वी एक्सेप्ट एनीथिंग, एनी गुड जेस्चर, एनी गुड पर्सनैलिटी, एनी गुड आइडिया, एनी वैल्यू, देन वी आर ट्राइंग टू एक्सेप्ट एंड trying to assimilate in ourselves, in our own system, in our own tradition, in our own thinking. That's why the difference is there for all those presentations which we have seen all the in last 3 days. Valmiki Ramayana mein kaha gaya pehla shlok. Valmiki Ramayana hamara adi kavya hai. Adi kavya ka matlab ye ki uske pehle kavita likhi hi nahi gayi, aisa nahi hai. Ved hamare काव्यम नजीर्यति ममारसः. वेद के मंत्र वो हैं
जो न कभी पुराने पढ़ते हैं और न उनकी मृत्यु संभव है, वो आदि काव्य हैं। लेकिन एक स्ट्रक्चर होता है, एक शैली होती है, और शैली के आधार पर काव्य कहा जाना संभव हो पाता है। वाल्मीकि रामायण का प्रारंभ बड़ा महत्वपूर्ण है और वही मैं आपके सामने रखना चाहता हूं। हमारा मुख्य प्रतिपाद्य विषय इस पूरी कॉन्फ्रेंस का अभी और भविष्य में भी ये है कि रामायण हमारे लिए कितनी रिलेवेंट है, कितनी महत्वपूर्ण है, कितनी दूर तक हमको प्रभावित कर सकती है। और आज अभी प्रातःकाल एक सज्जन ने तीन व्यक्तित्वों का उदाहरण दिया था, हमारे ख्याल से गुमास्ता ने ही दिया था, जूलियस सीजर और सेहराब मोदी सेहराब और तीसरा भगवान राम का दिया था। उन दोनों उदाहरणों के साथ उन्होंने कहा भी था कि वे दो उदाहरण अलग हैं, ये अलग है। मैं वाल्मीकि रामायण की बात से आपके साथ चर्चा प्रारंभ करना चाहता हूं। वाल्मीकि रामायण के श्लोक, पहला श्लोक है जो मंगलाचरण से शुरू नहीं होता। महाभारत का पहला श्लोक है जो मंगलाचरण से शुरू होता है, नारायणम नमस्कृत्य नरम चैव नरोत्तमम देवीम सरस्वतीम चैव ततो जय मुदीरियेत। लेकिन वाल्मीकि रामायण ऐसे किसी भी मंगलाचरण से प्रारंभ नहीं होती। उसने कहा कौन्वस्मिन् अस्मिन् लोके, कौन्वस्मिन् सांप्रतम् लोके, कौन है ऐसा, को नु अस्मिन्, नु जो शब्द है वो नो निश्चय का वाचक, निश्चयार्थ है नु। संदेश शुरू होती है वाल्मीकि रामायण, और ये संदेह केवल उस समय का नहीं है जो वाल्मीकि रामायण का हो। आध्यात्म रामायण को छोड़ दीजिए, आनंद रामायण, बाकी जितनी रामायण हैं इनमें से एक भी संदेह से प्रारंभ नहीं होती। आध्यात्म रामायण आनंद से प्रारंभ होती है। लेकिन बाद में गोस्वामी जी तुलसीदास जी का भी देखें तो वहां पर प्रश्न, यद्यपि सबसे पहले मंगलाचरण की बड़ी विराट भूमिका, बड़ी श्रेष्ठ असाधारण भूमिका, जिसकी व्याख्या, जिनका चित्र लगा हुआ है हमारे परम पूज्य प्रातस्मरणीय युग तुलसी रामकिंकर जी महाराज, जो निरंतर उसकी करते हैं, को नु अस्मिन सांप्रतम लोके, इसमें चार शब्द महत्वपूर्ण है श्रीवास्तव जी। पहला को के कई अर्थ हो सकते हैं संस्कृत में, मैं विवाद में आपको घसीटे में नहीं ले जाना चाहूंगा। निवेदन, को का मतलब कौन है, निवेदन है